Hey students, welcome to the channel. It's me Yami here talking with one more College of Engineering just for you guys. A complete review discussing the cutoffs, the facilities over there and kis tarike se aapko wahan pe admission mil payega. Everything into detail into this video. But before that, I would like to tell you sometimes ye hota hai ki अगर कॉलेज अच्छी परफॉर्म कर रही है मतलब कि प्लेसमेंट्स अच्छे हो रहे हैं वो कॉलेज से स्टिल इट इज़ नॉट गेटिंग द रिकॉग्नाइजेशन तो वो कॉलेज थोड़ी सी अंडररेटेड कही जाती है राइट लाइक सर्टन मूवीज में भी ये होता है कि मूवी की स्टोरी लाइन अच्छी थी एक्टर्स ने सही से परफॉर्म किया स्टिल बॉक्स ऑफिस पर नहीं चल पाई एक्टर्स के साथ भी ये होता है राइट सर्टन एक्टर्स आर कंसिडर्ड अंडररेटेड Similarly for this college I would like to say achhi hai college facilities is good education is good placement is good but somehow is not getting enough of ranking jisse unki you know pehchan famous ho paye into the field of education so I personally recommend this particular college if you are falling under the cutoff limits jo hum aaj discuss karne wale surely think over it kyunki ye location iska anand hai gujarat but performance wise as a student as an engineer you will come out with a best of quality and best of education and best of exposure okay so let's go ahead with the complete discussion on to the same that is GH Patel college of engineering and technology jisko short mein GSET kaha jata hai okay this was established in the year of 1996 10.31 acres ka iska campus hai not so huge not so small also reasonable campus location anand highest of the package was 10 lakhs per annum offered last year एंड एवरेज 5.3 lakhs per annum. फीस जो इसकी है वो है 1.19 lakhs per annum per year की फी इतनी है इसकी अगर आप बाई एयर ट्रैवल कर रहे हो फ्रॉम द वडोदरा एयरपोर्ट वडोदरा नियर सिटी टू आनंद तो 47 kilometers रहेगा फ्रॉम वडोदरा रेलवे से अगर ट्रैवल कर रहे हो तो आनंद जंक्शन में ही रेलवे स्टेशन है जहाँ से आपको 6.3 kilometers पर आपकी कॉलेज लग जाएगी अभी इसमें मोड ऑफ एडमिशन्स कौन से हैं So through ACPC if you want to take admission, GSET plus boards के 50-50 percentile मिला के आपका consider होगा even you can secure admission through your GMains score. Okay, hostel facilities की अगर यहाँ पर बात कर लें अपने तो दोनों ही girls boys के लिए hostel rooms हैं in the campus, the provision is given. The hostel rooms are spacious with natural light and ventilation. अच्छे खासे rooms हैं रहने की मजा है वैसे rooms हैं Attached toilet and bathroom provided with study table chair, 24 hours electricity, सारी सब basic जो facilities हैं all been provided into the hostels. Coming directly to the cutoffs now, अगर home state quota की बात करें मतलब कि आपकी good set boards के score मिला के through ACPC आप admission लेते हो chemical engineering is the branch offered here. Open category में 19,353 चाहिए होंगे TFWS में 19,187. Civil engineering, you do not have any cutoffs available from the last year means वहाँ की seats for civil engineering vacant रही थी into the last year इसी वजह से इसके last जो ranking है वो available नहीं है computer engineering open category 2800 SC 11,000 ST 22,000 SCBC 4,000 EWS 3,200 TFWS 1,500 electrical engineering open category 13,000 and rest were the seats which were vacant last year for electrical इलेक्ट्रॉनिक्स में ओपन कैटेगरी 26,000 रेस्ट द सीट्स वर वेकेंट इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ओपन कैटेगरी 4,000 एससी 13,000 एससीबीसी 6,000 ईडब्ल्यूएस 4,300 टीएफडब्ल्यूएस 1,703 टीएफडब्ल्यूएस इज अगेन ट्यूशन फी वेवियर स्कीम जिसमें भी आप अप्लाई कर सकते हो व्हाइल यू आर फिलिंग द फॉर्म ऑफ योर एसीपीसी आपको टीएफडब्ल्यूएस में टिक करना है तभी आप उसकी सीट्स फिल कर पाओगे आपकी 8 lakh से कम फैमिली इनकम होना जरूरी है फॉर TFWS मैकेनिकल इंजीनियरिंग ओपन कैटेगरी 20,377 रेस्ट द सीट्स वर वेकेंट मेकाट्रॉनिक्स भी अवेलेबल है ओपन कैटेगरी 26,000 TFWS 12,694 रेस्ट द सीट्स वर वेकेंट कंप्यूटर साइंस एंड डिजाइन ओपन कैटेगरी 8,600 SC 22,000 SCBC 21,000 EWS 10,000 TFWS 3,000 कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग IoT ओके इंटरनेट ऑफ थिंग्स जिसे हम कहते हैं ओपन कैटेगरी 7,100 SC 26,000 SCBC 15,000 EWS 8,500 TFWS 2,700 सो दिस वर द कट ऑफ डिटेल्स अभी हम बात करेंगे प्लेसमेंट्स की तो इनके जो प्लेसमेंट्स हैं लास्ट कहीं ईयर्स के अवेलेबल हैं ऑन द वेबसाइट सो आई हैव टेकन इट ऑल अगर
वेरी रिसेंट लास्ट ईयर की बात करें 23-24 कंपनीज विजिटेड आर 49 अप टिल नाउ, अभी तक की, आगे और भी कंपनीज आएगी. स्टूडेंट्स प्लेस्ड ऑलरेडी 181 गॉट प्लेस्ड. ओके अभी उसके पहले साल की बात करें 22-23 91 टोटल कंपनीज आई थी एंड 300 जितने स्टूडेंट्स प्लेस हुए थे. द हाइएस्ट ऑफ द पैकेज ऑफर्ड वॉज 10 लैक्स पर एनम. ओके दिस इज फॉर दिस ईयर हाइएस्ट पैकेज. अब बाकी के भी अगर डिटेल्स देखोगे तो इतनी सारी कंपनीज आती है एंड इज गेटिंग प्लेस्ड, दिस मेनी स्टूडेंट्स आर गेटिंग प्लेस्ड. मतलब सिनारियो ऑफ प्लेसमेंट इज गुड इनफ, फेयर इनफ. ओके सो दिस इज द थिंग एंड थैंक यू. सो दिस वॉज अबाउट द जी सेट आनंद गुजरात. जो लोग भी सोच रहे हैं कट ऑफ ध्यान से देखना, यू कैन जस्ट फ्रीज द स्क्रीन, टेक अ स्क्रीन शॉट एंड पुट इट इन योर रेफरेंस. ओके जो कोई और भी अगर आपके फ्रेंड्स फैमिली में सोच रहा है फॉर जी सेट, डू शेयर द वीडियो टू देम. आई बी कमिंग अप विद मोर सच इन्फॉर्मेशन वीडियो जस्ट फॉर यू गाइज टू मेक योर एडमिशन प्रोसेस रियली सॉर्टेड. सब्सक्राइब करके रखना चैनल को. इट्स मी यामी फॉर ऑल द लेटेस्ट अपडेटेड वीडियोज जस्ट फॉर यू गाइज, यू स्टूडेंट्स. बाय बाय.